आपका प्रश्न है, विश्व का कौन सा ऐसा पक्षी है जो बाघ की तरह बोलता है? ए. विरतन पक्षी, बी. तितर, सी. बया पक्षी, डी. नीलकंठ। उत्तर जानने से पहले अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं तो पेज को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में जय हिंद जरूर लिख दें। आपका सही उत्तर है ए. विरतन पक्षी।